मॉर्निंग गाइस। चूल्हे बैठा था हाथ सेकने के लिए, धुएं से परेशान होकर पहुंच जाता हूं भैंसों की डेयरी में। ये दोनों मेरी तरफ को देख के बोलते हैं कि भाई बाहर निकाल दे। यहाँ पर अपनी मूंगफली करता हूँ। उसके बाद अपना पार्सल आ चुका था तो इसका अनबॉक्स भी करना था, तो अनबॉक्स करते हैं इसको, देखते हैं। और भाई क्या इतने बड़े पाउच है, एक तो यू पाउच है, ये सबसे मेन चीज़ है। पार्सल को अनबॉक्स करने के बाद मैं पहुंच जाता हूं खल लेने भैंस की। और खल लेकर आ ही रहा होता हूँ, तभी जैसे मैं बाइक से उतराना घर आके, तभी है मेरी और देख रही कि मुझे कच्चे में बांधे। जैसे देखो कैसे नाड़ मार रही है। अपने जो है 1100 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर थोड़ा सा गाजर का हलवा खाता हूँ और मम्मी ने कर दिया था तो न्यार। तो इस वीडियो को यहीं पर समाप्त